हेलो दोस्तों, आज हम आ गए आपके लिए एक और पीसी बिल्ड की वीडियो लेके, जिसका प्राइस होने वाला है 9,499 रुपये। तो गाइस, बहुत से लोग वीडियो में हमारी कमेंट करते हैं, बोलते हैं कि आप बहुत ही महंगे महंगे पीसी के ऊपर वीडियो लाते हो, हमारा बजट नहीं है इतना, तो थोड़े हमारी बजट रेंज में भी वीडियो लाओ। तो गाइस, ये जो आज पीसी होने वाला है एकदम बजट रेंज में होने वाला है। इसके अंदर आप गेमिंग एडिटिंग तो कर नहीं सकते, पर आपका जो ऑफिस वर्क हो या आप अभी कंप्यूटर चलाना सीख रहे हो नया नया, तो आप इस पर वो सब काम कर सकते हो, आराम से हो जाएंगे आपके, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। तो गाइस, बात करते हैं इस पीसी के बारे में, इसके अंदर हमने क्या क्या कंपोनेंट यूज करा है। तो गाइस, सबसे पहले बात करते हैं हम प्रोसेसर के बारे में। तो उसने बताया इसके अंदर प्रोसेसर कौन सा यूज करा है। इसमें हमने प्रोसेसर i5 थर्ड जनरेशन का यूज करा है और इसके साथ जो हमने बोर्ड यूज करा है वो हमने S61 जेब्रोनिक्स का यूज करा है, जो सेकंड जनरेशन एंड थर्ड जनरेशन के दोनों के साथ कंपेटेबल रहता है। इसमें 2 रैम स्लॉट होती है, 16 GB रैम सपोर्टेड करती है। हमने इसमें रैम 8 GB की रैम यूज करी है सिंगल। इसमें 2 रैम आप यूज कर सकते हो, मतलब 16 GB तक आप ऐड ऑन कर सकते हो। एक आप अगर आप फ्यूचर में या आपको लगे कि ये कम है तो आप उसको बढ़ा सकते हो, 8 GB को 16 GB कर सकते हो। ओके। हमने 8 GB DDR3 यूज करी है। इसमें आपको बोर्ड में एक VGA भी मिल जाता है और एक HDMI सॉकेट भी मिल जाता है। जो 1080p मॉनिटर है उनमें आजकल क्या होता है, HDMI भी आती है, इसमें HDMI सपोर्टेड है। और हमने इसमें हार्ड ड्राइव की जगह, स्टोरेज की जगह पे SSD यूज करी है, जो है हमारी 256 GB की, और ये है 2.5। इसकी जो हार्ड ड्राइव हमने इसलिए यूज नहीं करी है, हार्ड ड्राइव थोड़ी स्लो रहती है। हमें जैसे कि कोई सॉफ्टवेयर यूज करने, छोटे भी मान लो कुछ भी हो, एक्सेल, टैली, या बच्चों के स्टडी के लिए कुछ भी जूम क्लासेस हो गए इन पे, तो आप SSD से यूज करोगे तो वो सिस्टम थोड़ा फास्ट खुलेगा। हमारी जो रनिंग, जो ओपन फाइल करने की होगी स्पीड, वो थोड़ी फास्ट हो जाएगी 6 गुना कम से कम हार्ड ड्राइव से। तो इसलिए हमने SSD यूज करी है, जो जियोनिक्स की तरफ से, कंपनी इसकी जियोनिक्स है, 5 साल की वारंटी है। हमने इसमें केस जो यूज करा है वो नॉर्मल सा एक बेसिक सा यूज करा है, क्योंकि इसका बजट ही नॉर्मल है और जो सबके रेंज में आ जाए। तो इसको हमने जेब्रोनिक्स की तरफ से लिया है। ये पोर्टेबल 11 करके मॉडल आता है, इसमें SMPS आता है साथ में ही, और ये पूरा SMPS और कैबिनेट का बिल्ड होता है। अब इस बोर्ड में जैसे कि हम आगे आपको अपडेट करना हो, क्या जैसे कि बच्चे कहते हैं कि पापा थोड़ा सा गेम ऊपर कर दो, इसमें थोड़ा सा कोई काम करना हो, तो 710 हम ग्राफिक कार्ड ऐड कर सकते हैं। 730 भी कर सकते हैं, उसमें 2 मॉडल आते हैं, 4 GB और 2 GB दोनों यूज कर सकते हैं। और 1030 करके भी मॉडल आता है, वो भी। और इसकी पावर सप्लाई भी आपको चेंज नहीं करनी पड़ेगी, क्योंकि इसकी पावर सप्लाई इतनी इनफ है। अब 1030 तक ग्राफिक कार्ड 1050 भी सपोर्टेड कर लेता है और चला लेता है, ऐसा कोई इशू नहीं आएगा। उससे आपकी थोड़ी सी वीडियोस भी अच्छी आने लगेगी और 1080p तक का सपोर्टेड भी करेगा, और बाकी सारे जो काम होंगे वो थोड़े और ज्यादा अच्छे होने लगेंगे। जो उनकी ग्राफिक होगी वो अच्छे हो जाएंगे ग्राफिक के साथ। और रैम भी आप बढ़ा ही सकते हो, इसमें 16 GB तक कर सकते हो। और इस पीसी का पूरा ऑल ओवर जो बजट है वो 9,499 रुपए है। इसे आप कभी भी कैसे भी नॉर्मल यूज में आप अच्छे तरीके से रन कर सकते हो। इसे आप बाय कर सकते हो, हमारे पास हमारी खुद की साइड है खरीदे.com। आप Amazon के थ्रू भी ले सकते हो। हमारी शॉप है जैसे कि नेहरू प्लेस में, अभी का रिटेल नाम से, उस बिल्डिंग का नाम है उसमें कुशल बाजार, और उसका एड्रेस है 105 कुशल बाजार, 3233 बिल्डिंग का नाम है, नंबर है और नाम हो गया। तो यहाँ पर आप आके हमारे से पीसी बाय भी कर सकते हो, यहाँ से भी ले जा सकते हो, ऑनलाइन भी मंगा सकते हो। ओके। तो गाइस, पूरी डिटेल्स में हमने बात कर ली इस पीसी के बारे में, इसका प्राइस भी आपको बता दिया, शॉप का एड्रेस भी बता दिया। अगर आपको ऑनलाइन परचेस करना हो तो डिस्क्रिप्शन में सारी डिटेल्स आपको मिल जाएगी। अगर आपको पूरा पीसी जैसे कि परचेस नहीं करना हो, आपको उसमें से कोई चीज़ जैसे प्रोसेसर परचेस करना हो सिंगल आपको, तो उन सबकी डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, सारी लिंक आपको वहाँ पे प्रोवाइड करा दी जाएगी, तो आप वहाँ से ले सकते हैं। तो गाइस, आपको वीडियो पसंद आई, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और गाइस, ऐसी पीस से रिलेटेड हम वीडियो अपलोड करते रहते हैं अपने चैनल पे, तो हमारे चैनल पे भी बने रहे, सब्सक्राइब करके रख के। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग।